नासा ने जैसे ही इस ब्लैक होल की आवाज को जारी किया, सोशल मीडिया पर अलग ही बहस छिड़ गई। नासा की ओर से जारी किए गए ब्लैक होल की आवाज में लोगों को ओम की ध्वनि सुनाई दे रही है। एक सोशल मीडिया यूजर ने लिखा कि विज्ञान हिंदू ऋषियों से पीछे है। विज्ञान ने आज जो खोजा है वो बहुत पहले ऋषियों ने खोज लिया था। वहीं एक दूसरे सोशल मीडिया यूजर ने लिखा कि ओम शाश्वत ध्वनि है।